जी बिस्मिल्लाह। ये एचपी का लैपटॉप है, एचपी लाइटबुक 840G3 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका मैं प्लग इन करता हूँ। बिस्मिल्लाह। ये चार्जर इसका प्लग इन किया है तो ये फ्रंट से इसकी चार्जर की किसी किस्म की कोई लाइट ऑन नहीं हो रही। ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं तो ये बिल्कुल डेड कंडीशन है, ठीक है। यानी कि टर्निंग ऑन नहीं हो रहा, बिल्कुल ही डेड कंडीशन है। इसी प्रॉब्लम में ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है कि ये चार्जर लगाते हैं तो किसी किस्म की कोई लाइट ऑन नहीं होती और पावर पुश बटन पुश करते हैं तो ये टर्निंग ऑन भी नहीं होता, बिल्कुल ही डेड कंडीशन है। चलिए इसको ओपन करते हैं और वेरीफाई करते हैं कि ये सप्लाई वाले एरिया में जो भी प्रॉब्लम या डिस्टर्बेंस है इसकी, इसको इंशाल्लाह क्लियर करते हैं। उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा, इसको ओपन करते हैं।